नमस्कार दोस्तों, स्तुति इलेक्ट्रिक सेल्स एंड सर्विस में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों देखिए, मेरे पास एक मिक्सर है। ये देखिए, इनालसा कंपनी मिक्सर है। इस मिक्सर में क्या हो रहा है आपको दिखा दूँ मैं। कस्टमर ने हमारा मिक्सर और ये वाटी दोनों साथ में लेके आया है। बोला कि सेट इसको रिपेयरिंग कर दीजिए, बहुत आवाज़ करता है ये। और जबकि दोस्तों आपको मैं दिखा दूँ चला के तो मिक्सर में क्या हो रहा है। दोस्तों देखिए, हमने लगा दिया है और ये दोस्तों देखिए, हमने चालू किया, आपने देखा आवाज़ नहीं कर रहा है ये, लेकिन वाटी लगाने के बाद बहुत तेज़ आवाज़ करता है। ये देखिए, इससे घुमा रहा हूँ मैं, आवाज़ कैसे कर रहा है देखिए। जब भी दोस्तों कभी अगर आपका मिक्सर आवाज़ कर रहा हो और वाटी लगाने के बाद में, तो पहले एक बार आप क्या करें, अगर वाटी लगाने में आवाज़ कर रहा है मिक्सर आपका, तो एक बार पहले बिना वाटी का चेक कर ले चला के। अगर आपको लगे कि आपका मिक्सर आवाज़ नहीं कर रहा है तो आपको मिक्सर दुकान पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर डायरेक्ट आप दुकान पे डायरेक्ट वाटी लेके जाएँ, या फिर बता रहा हूँ इसमें क्या ख़राब हुआ होगा। फिर अब इस तरह घुमाएंगे, ये देखिए स्पीड से, तो देख रहे होंगे पूरा अंदर का ब्लेड जो है पूरा वाइब्रेट कर रहा है और हिल जा रहा है ये। फिर देखिए, आप ये देखिए इस तरह से अंदर ब्लेड पकड़ के हिलाएंगे। ये देखिए कितना प्ले है। अगर इतना प्ले है तो इससे मतलब है कि हो सकता है कि आपका बुश कट गया हो सकता है आपका शाफ्टिंग कट गया हो, या हो सकता है आपका वाइसर चला गया हो। वो तो खोलने मालूम पड़ेगा। फिर दोस्तों अगर वो खोलने का इसको, तो क्या करें, हमेशा कपड़े इस्तेमाल करें, डायरेक्ट ना खोलें, नहीं तो आपके हाथ में लग सकता है ये। तो हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि जब भी आपको खोलना होगा तो आप कपड़े इस्तेमाल करेंगे। कपड़ा डाल दिए इस तरह से, और ये इस तरह से खोलने, ये हाथ से खुल जाता है। ये देखिए खुल गया ये। तो दोस्तों ध्यान रखें ये कि जब कोई मिक्सर हो, आप इस तरह घुमाएंगे, धार अगर आपका इस तरह से है तो ये वो खुलेगा, ये उल्टा चूड़ी वाला है। और धार अगर उल्टा साइड में है तो सीधा चूड़ी वाला है। ये धार हमारा जो ये देखिए इसका उल्टा चूड़ी है। जिस साइड सब टाइट होता है उस साइड ये खुलता है। ये देखिए खुल गया ये। अभी आप क्या करें, ये वाशर निकाल लें। फिर दोस्तों देखिए, आपको दिखा दूँ मैं, पहले वाशर पूरा निकाल लें। दोस्तों ये काफ़ी जाम हो गया है। हाँ, ये वाशर में अटका था, जाम नहीं है। फिर देखिए, ये देखिए कितना प्ले है, इतना प्ले है। इससे मतलब है कि इसका वाइसर, आपका वाइसर बोल रहा हूँ, इसका बुश चला गया है। और दोस्तों जब भी ध्यान रखें बात और, कि जब भी आप बदली करेंगे हमारा बुश, तो आपको शाफ्टिंग बदलना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने बुश बदल दिया और शाफ्टिंग वही रह गया। ऐसा नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपका बनाया हुआ वाटी बहुत दिन चले, तो हमेशा ध्यान ये रखें कि बुश और शाफ्टिंग दोनों बदली करना है। अब दोस्तों मैं बुश, शाफ्टिंग और नट लेके आता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। दोस्तों देखिए, मैं बुश शाफ्टिंग लेके आया हूँ। दोस्तों हमारा जो शाफ्टिंग है, ये शाफ्टिंग बहुत अच्छी क्वालिटी है, बिल्कुल रस्ट पकड़ता नहीं है। हमारा जो बुश है, ये बुश आप देखेंगे, ये हमारा खुश कंपनी का बुश है। ये बहुत ही अच्छा बुश आता है। एक बार लगा देंगे जल्दी ख़राब नहीं होगा, इतना अच्छा बुश है। दोस्तों हमारा नट जो है, ये नट भी हैवी वाला नट है। दोस्तों अगर आपको इन सब का स्पेयर पार्ट चाहिए तो मुझे ऑर्डर कर सकते हैं, मैं आपको भेज दूँगा। फिर दोस्तों देखिए, आपको निकालने का है इसको, तो ऐसा एक लादी होना चाहिए। लादी नहीं तो भी चलेगा, लेकिन हमारा जो टेबल है यहाँ पूरा खाली है। इसको ठोकेंगे हम, बहुत जम करेगा, इसके लिए हमने ये लादी रखा है। अगर ऐसे ठोकेंगे तो बहुत जम करेगा ये। फिर ऐसे एक बाम्बू रॉड होना चाहिए। बाम्बू रॉड नहीं तो कोई पाइप भी होना चाहिए, या बाम्बू रॉड तो और अच्छी बात है। फिर दोस्तों देखिए, आपको इस वाटी को इस तरह रख लेना है। फिर दोस्तों देखिए, अगर आपको 411 बुश निकालना है तो आपको ऐसी वाला शाफ्टिंग होना चाहिए, छीनी आपको इस तरह रखना है। और ये देखिए प्यास ठोकेंगे और ये निकल जाएगा। दोस्तों देखिए, हमारा ये बुश निकल गया है। और ये देखिए हमारा बुश बिल्कुल सेम है। दोस्तों हमारा जो बुश है, ये 411 नंबर का बुश है हमारा। फिर हम बुश लगा रहे हैं, ये भी 411 नंबर का ही बुश होना चाहिए। फिर दोस्तों देखिए, आप चाहे इससे ठोक सकते हैं, लेकिन मैं इससे ठोकता नहीं हूँ। जब भी ठोकता हूँ निकालूंगा इससे, लेकिन ठोकूंगा मैं इससे, क्योंकि हमारा जो बुश पे एक्स्ट्रा सपोर्ट मिलता है। और ये देखिए, ये हमारा 411 वाला नहीं है, ये हमारा 089 वाला छीनी है ये देखिए, मैं इसे उपयोग करता हूँ। फिर इसको तरह निकालता हूँ। फिर आपको एकदम सीधा रखना है। जब भी आप ठोकेंगे तो एकदम ऐसा चढ़ाना रखें, एकदम सीधा रखें, और अपनी एक उंगली को ऐसा रखें इस तरह से। इससे क्या होता है, आपको पता चलेगा कि हमारा सीधा है कि टेढ़ा है। एकदम सीधा है ये देखिए, एकदम प्यास ठोके। दोस्तों प्यास ठोक के एक बार चेक कर लें क्या कहीं क्रॉस तो नहीं है। दोस्तों हमारा बिल्कुल बुश एकदम सीधा है, इस बात का ध्यान रखें। जब बुश ठोकेंगे एकदम स्ट्रेट होना चाहिए। अगर स्ट्रेट नहीं होगा तो फिर जब बुश सीधा करने जाएंगे तो बेस जो सड़ा अगर होगा तो क्या आपको पता है, आपका जो ढीला हो जाएगा बुश, फिर आपको बेस बदली करना पड़ेगा। तो इसे पहले पक्का कर लें कि आप जो ठोक रहे हैं एकदम बुश आपका स्ट्रेट है। दोस्तों हमारा बुश सीधा ही है। अब इसको ठोक दूँगा।
दोस्तों देखिए हमारा हमने बुश ठोक दिया है, थोड़ा सा और ठोक देते हैं। दोस्तों हमने बुश ठोक दिया है, आराम से इसको बाहर निकाल लें। दोस्तों देखिए बुश हमने ठोक दिया है, उससे आपको लगाना है ये हमारा साफ्टिंग। ये देखिए हमारा साफ्टिंग बहुत ही अच्छी क्वालिटी साफ्टिंग है। फिर आप ब्लेड को इस तरह रख दें, ये देखिए। उसके बाद में आपको लगा देना है ये नट ऊपर का, ये देखिए नट इस तरह लगाएं, लग गया है। फिर उसके बाद में ये देखिए आपको इस तरह से पकड़ लेना है, और ये फिर आपको लेना है मंकी पकड़। इस मंकी पकड़ को ये आपको यहाँ नहीं रखना है, यहाँ रखें तो क्या होता है हमारा फैल जाता है ये, तो ताकत कम लगता है। हमेशा ध्यान ये रखें कि जब भी आपको मंकी पकड़ यूज़ करना हो तो नट के अकॉर्डिंग इसको सेटिंग करें। हमारा नट जो है थोड़ा छोटा है तो हमको क्या करना पड़ेगा, हल्का बड़ा है। आपको जो अगर ताकत लगाने का है तो आपको मंकी पकड़ इतना खुला होना चाहिए, तो आपके हाथ में पकड़ में अच्छे से आएगा, तो आपको ताकत ज़्यादा लगेगा। इस बात का ध्यान रखें आप। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप इसको यहाँ पे ले आएँ। अब देखिए अब यहाँ पे आ गए हैं, और ये देखिए ये बराबर पकड़ में आएगा, आपको ताकत सही से लगेगा इसके अंदर। ये देखिए फुल टाइट करें, एकदम बिल्कुल ढीला ना छोड़ें। फिर आपको लगा देना है, इसके अंदर डाल देना है। तो दोस्तों आपने बुश ठोका है तो कभी कभी क्या होता है हमारा जो बुश है ठोकना हल्का सिकुड़ जाता है, तो आपके पास इसका रेमन होना चाहिए। रेमन ही तो भी काम चलता है, लेकिन रेमन है तो बहुत अच्छी बात है। दोस्तों हमारा बुश जो है ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी बुश है, एक बार आप ठोक देंगे जल्दी ख़राब नहीं होता है, एकदम बेस्ट क्वालिटी बुश है ये। दोस्तों हमारे बुश के अंदर ये 92% कॉपर है। इसके देखिए कितना टाइट निकल रहा है ये। दूसरा बुश चालू बुश रहेगा तो आप ठोकेंगे, डाले रीमर, तुरंत बढ़ जाएगा ये, लेकिन ये ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल बढ़ेगा नहीं। अभी दोस्तों देखिए कुछ लोग क्या करते हैं, खाली आप ब्लेड बदली कर देंगे, ब्लेड बदली करने को बुश बदली कर देंगे, साफ्टिंग बदली कर देंगे। लेकिन दोस्तों बुश साफ्टिंग बदली करने कुछ नहीं होता। अगर आप बुश साफ्टिंग बदली करेंगे और सेटिंग सही नहीं कर पाए तो बुश साफ्टिंग बदली करने कोई मतलब होगा नहीं। यही बुश साफ्टिंग बदली करें तो इस बात का ध्यान रखें कि आपने सेटिंग परफेक्ट किया है, उसके बाद ही आपका बुश साफ्टिंग चलने वाला है। फिर दोस्तों क्या करना है, आपको ब्लेड लगा देना है वाइसर यहाँ पे। दोस्तों वाइसर लगा दिया हमने। फिर देखिए अभी आप गौर से देखेंगे एक साइड ज़्यादा ऊपर है, एक साइड कम ऊपर है, तो क्या करें, इसको ब्लेड जो है हमारा ब्लेड का बैलेंस सही करना पड़ेगा, यानी दोनों साइड में सेम उठा होना चाहिए। अगर दोनों साइड सेम उठा होगा तो आपके बनाए हुए आटे की लाइफ अच्छी रहेगी, जल्दी ख़राब नहीं होगा। सेटिंग परफेक्ट करें। हल्का हल्का बेंड करें, कोशिश ये करें एकदम परफेक्ट सेटिंग करें। हाँ दोस्तों हमारा सेटिंग हो चुका है। अब सेटिंग होने के बाद में फिर आपको क्या करने का है, आपको लेना है ऑयल कैन और इसके अंदर हल्का सा ऑयल लगा देना है। इससे क्या होगा और अच्छा रहेगा। ये देखिए हल्का सा ऑयल लगा हमने, बहुत ज़्यादा लगाया नहीं है, ये देखिए थोड़ा लगा दिया हमने। और फिर आपको फिर से वाशर लगा देना है। दोस्तों वाशर ऑपरेंगे आप, ये आप देख पा रहे हो हरा वाशर। ये हरा वाशर बिल्कुल लगाना नहीं आपको, हमेशा वाशर लगाना है आपको। ये देखिए ये ब्रेकर लाइट वाला, इसमें क्या होता है आपका जो वाशर है ठोकेगा नहीं और वाशर वाटी आपको जाम नहीं होगा, इसके लिए हमेशा ध्यान रखें। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे अभी प्ले के अंदर अगर प्ले है तो क्या करें, आपको वाशर और लगाना पड़ेगा। हमने बताया पहले ही कि वाटी रिपेयरिंग करेंगे आप तो ध्यान ये रखें कि आपका प्ले भी नहीं होना चाहिए और जाम भी नहीं होना चाहिए, एकदम फ्री भी होना चाहिए और प्ले भी नहीं होना चाहिए। दोस्तों अभी जाम हो रहा है तो क्या करें, इसको निकालना पड़ेगा। दोस्तों वाटी रिपेयरिंग में थोड़ा समय जाता है, अगर आपको सही सेटिंग करने का है तो पतला मोटा हिसाब से रखना पड़ेगा, तो एक बार में नहीं होता। मैं दोस्तों 2 बार 4 बार खोलता हूँ, लेकिन जब तक मैं खुद संतुष्ट नहीं हो जाऊँगा तब तक मेरा काम सही होता नहीं है। इसको निकाल लें, पतला लगाना पड़ेगा। दोस्तों पतला वैसा नहीं है तो आपको देख रहे होंगे हमारा फिल्म वैसा, फिर आपको इसका उपयोग करना पड़ेगा, एकदम पतला रहता है ये। दोस्तों फिल्म वॉशर इसीलिए वापरता हूँ मैं, ताकि हमारा सेटिंग एकदम परफेक्ट हो पाए। हाँ दोस्तों देखिए अब बिल्कुल प्ले नहीं है और हमारा एकदम ठीक है। फिर आप क्या करें, एक बार वाटी लगा दें इसके ऊपर। ये देखिए हमने लगा दिया है और लगा के आपको चेक कर लेने का है। हाँ दोस्तों अभी हमारा जो वाशर है
हमारा ये कपलर है इसको टच हो रहा है। इसमें क्या होता है कभी कभी किसी में हमारा जो ये कपड़ा ज़्यादा ऊपर होता है और हमारा जो अगर वाटी हमारा ज़्यादा नीचे कर दिया आपने तो उसको जाके लड़ेगा, तो उसको लड़ रहा है अभी, तो क्या करना पड़ेगा आपको, तो इसको फिर से खोलना पड़ेगा। इन सब बातों का ध्यान रखें आप। तो दोस्तों फिर आपको जो हमारा ये बूस है इसको थोड़ा सा और अंदर करना पड़ेगा, एकदम परफेक्ट बेस के लेवल बनाना पड़ेगा। थोड़ा सा वो और ठोक दें। हाँ दोस्तों मैंने ठोक दिया है हमारा। अभी आप क्या करें, और एक काम करें, ये देखिए अभी आपने एक बार ऐसे लगा दिया है, एक बार चेक कर लें कि सेटिंग सही है क्या, उसके बाद ही आगे काम करें। दोस्तों सेटिंग सही होना चाहिए, अगर आपका सेटिंग सही नहीं हो पाएगा। अब दोस्तों देखिए अगर आपने अभी उसको ऊपर किया है तो एक बार फिर से बंद करें, बंद के बाद सर लगा दें और फिर देख लें कि क्या हो रहा है, टच हो रहा है क्या। तो दोस्तों इस कस्टमर कहना था कि बार बार मैं रिपेयरिंग कराता हूँ और बार बार ऐसा होते रहता है, इसके लिए वो मिक्सर और वाटी दोनों साथ में लेके आया है। उसका कहना था कि हम बार बार वाटी रिपेयरिंग कराते हैं और आवाज़ करते रहता है, सही हो नहीं पाता है। तो हमने कहा ठीक है आप पूरा मिक्सर लेके आइए। अब दोस्तों देखिए हमने सेटिंग कर दिया है, अभी काम करें फिर से लगा के देख लें कि आपका वाटी सही बैठ रहा है। ऐसे घुमा के देखेंगे आप, आपको लगेगा, खुद मालूम पड़ जाएगा। आपको डाउट थे, एक काम और कर सकते हैं, एक तरीका ये भी है, अभी यहाँ पे आप ऑयल लगा दें। ऑयल लगा दिया आपने और फिर आपको इसके ऊपर लगाना, इस तरह से लगा दिया है। फिर आप इस तरह घुमा के देखें, हाँ दोस्तों हमारा जो कपलर है इसको टच हो रहा है। अगर इसको टच हो रहा है तो आपको करना ये पड़ेगा, या तो इसकी हाइट नीचे करें आप, और इसकी आप हाइट नीचे कर नहीं सकते क्योंकि हमने जो देखी आप एक बार फिर दिखा दूँ मैं। अभी आप इसकी हाइट बिल्कुल नीचे नहीं कर सकते क्योंकि ये देखिए इसमें 3 वो स्क्रू है। अगर आप इसके नीचे करेंगे तो अब जो कपलर है ये देखिए हमने नीचे किया था तो यहाँ टच हो रहा था, तो इसके नीचे करने का चांस नहीं है। और इसको आप नीचे करना है तो इसमें बहुत मगजमारी है, फिर आपको 3 स्क्रू खोलना पड़ेगा ये, और कपलर ठोक नीचे आता है क्या दोस्तों, नीचे पहले ही है तो नीचे नहीं जाएगा ये। एक तरीका और है फिर दोस्तों, तरीका ये है कि हम क्या करेंगे, इस कपलर को हल्का सा कट कर देंगे नीचे से, तो इससे क्या होगा हमारा जो हाइट है कपलर का ये थोड़ा कम हो जाएगा। तो क्या करता हूँ मैं, इसको हल्का सा कट करता हूँ, ये देखिए हमने हल्का से इसमें कट कर देंगे। ये जगह टच हो रहा है, किसी में ऐसा होता है, सब में ऐसा नहीं करना पड़ेगा। ये देखिए हमने हल्का कट कर दिया है, अब देखते हैं क्या होता है। सब में इस तरह आपको कट नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। अब देखते हैं हमारा वाटी बैठा नहीं बैठा। हाँ दोस्तों अब बिल्कुल ठीक है ये, अभी टच नहीं हो रहा है नीचे, हाँ अब टच नहीं हो रहा है। अभी आपको क्या करना है, अभी आपने ज़्यादा ऊपर किया है तो सेटिंग आपको देखिए हमारा जो ब्लेड है ज़्यादा ऊपर आ चुका है। अगर ज़्यादा ऊपर रहेगा तो क्या होगा पता है, अगर मसाला बारीक नहीं होगा तो फिर से एक बार खोलना पड़ेगा। तो फिर से एक बार खोल लें, सही काम करना है तो आपको आवाज़ नहीं दिखाना है, इसमें थोड़ा टाइम लगता है। फिर से आप मंकी पकड़ लें और इसको हल्का हल्का दोनों साइड ब्लेड को नीचे कर दें। ये देखिए इस तरह पकड़ें, ये इस तरह पकड़ें, सेटिंग तो परफेक्ट करें। जितना परफेक्ट सेटिंग कर पाएंगे आप उतना ही आपके बनाए हुए वाटी की लाइफ अच्छी रहेगी और आपका वाटी जल्दी ख़राब नहीं होगा। इसके लिए सेटिंग तो परफेक्ट करें हमेशा। बस एक निकाल दिया था मैं, तो भी लगाता हूँ। हाँ तो अभी हमारा वाटी बिल्कुल ठीक है। अभी इससे अब चलाएंगे तो आवाज़ ज़्यादा नहीं करेगा ये। और दोस्तों देखिए अभी बिल्कुल प्ले नहीं है, एकदम बिल्कुल प्ले ख़त्म हो चुका है। इस तरह से आपका वाटी आवाज़ कर रहा हो और मिक्सर आवाज़ कर रहा हो तो रिपेयरिंग कर सकते हैं।
दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही दोस्तों बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं इस तरह का उपयोगी वीडियो हर दिन लेके आते रहता हूँ। आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद दोस्तों।